हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप लोग सब कैसे हो? आई होप कि सब अच्छे होंगे। तो हम लोग भी अच्छे हैं। तो चलो आज एक फिर से न्यू चैलेंज वीडियो लेके आ गए हैं, मास्टर लॉक चैलेंज वीडियो। तो जो न्यू हो वीडियो को तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो लास्ट तक जरूर देखो। कैसा हुआ मुझे कमेंट पे जरूर बताना। तो चलो आप लोग वीडियो देखो, एंजॉय करो। हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो फर्स्ट हम किसका करेंगे? मैं ही करती हूँ। चलो ऐसे करना है, इनको चुराना है। देखते हैं कितना ताकत है इसमें। चुराओ चुराओ, ताकत दिखाओ अपना। हाथ हाथ नहीं लगाना है, हाथ नहीं लगाना है, ऐसे करके छुड़ाना है। चुराओ। अरे और मुझे ही उठाने वाला, मैं ही उठा लूंगा। छुड़ाओ। हाथ नहीं लगाना है, हाथ नहीं लगाना है। बिना हाथ तो फिर कैसे छुड़ाएंगे? ऐसे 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 थोड़ी होता दोनों है। हाथ लगा के ऐसे नहीं होता। हाँ ऐसे होगा। और ऐसे नहीं हो, ऐसे नहीं। छुड़ाओ। हाथ से ही ऐसे ही छुड़ाते हैं। अच्छा ठीक है, चलो। और कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है। हाँ लगे ना। देखो फाइनली छुड़ा लिया। ओ घर में बहुत दर्द होता है। अब चलो अब इसका। हाँ, पहले मैं बिना हाथ लगा के छुड़ाऊंगी। देखो मुझे उठा ले रही है पूरा। बिना हाथ लगाए पहले ट्राई करती हूँ। लो छुड़ाओ। अच्छा डांस कर रहे हैं। तो सच में बिना हाथ लगा के करना बिना हाथ लगाए नहीं कर इम्पॉसिबल पाते। होता है, इसीलिए मैं भी सोची मैं भी ट्राई करूँ। तो हो गया, फिर से मैं करूँगी। चलो अब देखूंगी ताकत, देखूंगी ताकत में। छुड़ाओ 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 छुड़ाओ। ऐसे जैसे लग रही डॉल जैसे खड़ी है ऐसे। ये डांस कर रहे थे और मुझे भी डांस करा रहे हैं। सीन नहीं है हो रहा है, देखो। ये सीन नहीं हो रहा है, मुझे खोलने नहीं दे रहा है जानबूझ के। ठीक है, एक बार इधर करते हैं। देखो कैसे छुड़ा रही है, देखो आप लोग। मैं तो कस के पकड़ी हूँ। चुरा लेंगे। हाथ में दर्द होता है ना ज़्यादा, ऐसे कर रखे तो। हाँ। हिलो, ऐसे हिलते ही रहो। देखो मुझे ही उठा लिया। देखो मैं देखो चप्पल भाग जा रही है हम लोगों की। देखो अचानक से ऐसे करके छुड़ा लिया। चलो मैं
अब मैं पकड़ूंगी। लो लो। अब सीरियस है, सीरियस हो जाते हैं। सीरियस एकदम। अब देखते हैं, खोलो, देखते हैं। मेरा सर तो चक्कर आ रही है। चलो तो मेरा बाल का भी हाल खराब हो गया है। ऐसे पकड़ते हैं ना तो उंगली को भी दुखता है। हाँ, और ऐसे भी यहाँ पे भी दर्द हो गया थोड़ा थोड़ा। मुझे तो लग रहा था मैं चक्कर खा के गिर जाऊंगी। तो चलो, आज का वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट में बताओ, और जो नहीं हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो जरूर करना। तो चलो, आज की वीडियो में यहीं पे खत्म करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय बाय, टेक Bye. केयर, लव यू ऑल।